तेजस्वी प्रकाश की निकलेगी चीख। रोहित दशा के कारण खतरों के खिलाड़ी का ये सीजन पड़ेगा सब कंटेस्टेंट्स पर बहुत भारी। करण पटेल और धर्मेश स्टंट के बीच करेंगे डांस। खतरों के खिलाड़ी के आज के एपिसोड में आप देखेंगे कि कैसे रोहित शेट्टी तेजस्वी के लिए पार्टनर लेकर आएंगे जिनके साथ तेजस्वी को गाना गाना है। लेकिन इस बात में ट्विस्ट ये है कि तेजस्वी को गाना किसी इंसान के साथ नहीं बल्कि जानवर के साथ है। वैसे तो बेबी एलिगेटर को देखकर तेजस्वी की हवाइयां उड़ गई है, लेकिन फिर भी उन्होंने वो चैलेंज एक्सेप्ट किया। तेजस्वी ने हाथ में उठाकर तुम पास आए गाना भी गाया, लेकिन जैसे ही बेबी एलिगेटर ने थोड़ी सी अंगड़ाई ली कि तेजस्वी के पसीने छूट गए। वो इतनी डर गई कि डर के मारे कूदना शुरू कर दिया। वहीं जब करण पटेल और धर्मेश की बारी आई एक हाई एरियल स्टंट को करने की, तो दोनों के पैर हवा में थिरकने लगे। धर्मेश ने स्टंट को करते करते डांस भी किया, लेकिन करण पटेल अपने आप को संभाल नहीं पाए। उन्हें सांस लेने में काफी दिक्कत हुई। फिलहाल आप कितने एक्साइटेड है आज रात के एपिसोड को देखने के लिए? जल्दी से अपने लाइक्स और कमेंट्स के थ्रू हमें जरूर बताएं और शो से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।